बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ो मान में रखे। जो दुनिया से जा चुके हैं अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, आमीन। तो करती हूँ अपना आज का व्लॉग स्टार्ट। तो लंच में मैं बनाने लगी हूँ सब्ज़ी आलू मटर मोंगरे की। और आलू मटर मोंगरे जौन से हैं वो मैंने वॉश कर लिए हैं, और प्याज और लहसुन जौन से वो मैंने बर्तन में डालकर ऑयल डाल के चूल्हे पर रख दिया है। जब प्याज और लहसुन हमारा नरम हो गया तो इसमें मैं बाकी की चीज़ें शामिल कर दूँगी, जैसे सब्ज़ मिर्च, टमाटर और अदरक। और जो मिर्चें वो मैंने बारीक कट की हैं, अदरक जौन सा है वो मैंने कश किया है, और टमाटर भी कट कर लिया है। इसके अलावा इसमें मैं डालूँगी नमक, मिर्च, कलौंजी, और फिर इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल लूँगी ताकि मसाला जौन सा है वो हमारा अच्छी तरह गल जाए। जब मसाले का तेल ऊपर आ जाएगा तब मैं इसमें सब्ज़ी शामिल करूँगी। जी व्यूवर्स, तो आप लोगों ने कमेंट्स किए होते हैं, कमेंट्स बहुत ही अच्छे किए होते हैं, लेकिन प्लीज़ लाइक भी कर दिया करें, और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है शेयर भी कर दिया करें। मसाला जो है वो हमारा तैयार हो चुका है, ऑयल ऊपर आ गया, तो इसमें मैंने सब्ज़ी शामिल कर दी है जिसमें मोंगरे, आलू, मटर हैं। तो देखिए कलर कितना अच्छा है, फ्रेश वेजिटेबल का, और ग्रीन कलर तो वैसे ही बहुत प्यारा लगता है। और सब्ज़ी जो सी कितनी फ्रेश दिखाई दे रही है, और ये मैं सब्ज़ी जो सी काफ़ी देर बाद बना रही हूँ, इसको बनाने के लिए टाइम लगता है। तो इस दफ़ा मैंने मोंगरे जो से वो तकरीबन एक दिन पहले लिए ताकि फ़र्क टाइम मोंगरे जो से वो मैं बना सकूँ, क्योंकि इस पर टाइम लग जाता है बनाते बनाते। सब्ज़ी हमारी तैयार हो चुकी है, इसके ऊपर मैंने धनिया का छिड़काव कर दिया। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और वो लोग जो मेरे चैनल पर नए हैं, जो मेरे चैनल को देखते हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन के बटन को कर दें प्रेस। और अब मिलूंगी अपनी नई वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।